मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर धनंजय कुमार सिंह। आज मैं कुछ होम्योपैथिक औषधियाँ खराटे से संबंधित बताऊंगा, जिसके सेवन करके आप खराटे से निजात पा सकते हैं। एक सामान्य खराटा लेने वाला व्यक्ति 40 वर्ष से अधिक आयु का होता है। जब वह नींद में श्वास छोड़ता अथवा लेता है, कोमल तालु में स्वरयुक्त स्पंदन होता है। सामान्यतः खराटे लेना उस स्थिति में होता है जो श्वसन क्रिया में बाधा डालती है। शीत, एलर्जी, नाक का पॉलीपॉप, नाक के अंदर ट्यूमर होना, नसा पटल का टेढ़ापन होना। खराटा समाप्त करने के लिए सर्वप्रथम कारण समाप्त करना आवश्यक है। सबसे पहले अपने शरीर का वजन घटाएं, धूम्रपान की सेवन न करें, रात में सोने से पूर्व शाम में शराब पीने से परहेज करें। इन सब कारणों से भी खराटे समाप्त हो सकते हैं। अब मैं कुछ होम्योपैथिक औषधियाँ बता रहा हूँ। चाइना 30 पोटेंसी में जिन बच्चों में खराटे पाई जाती हो, खास करके छोटे बच्चों में, उन्हें 30 पोटेंसी में सुबह दोपहर शाम 4-4 बूंद 2 चम्मच जल के साथ प्रतिदिन सेवन कराएं। हिपोजेनिनम, स्वर युक्त श्वसन खराटे लेना पुराने जुकाम तथा साइनस में घाव के कारण भी हो सकता है, खास करके वृद्ध व्यक्तियों में। अगर हिपोजेनिनम इस तरह की लक्षण मिले तो 4-4 बूंद सुबह दोपहर शाम 2 चम्मच जल के साथ प्रतिदिन सेवन कराएं। लेमना माइनर, नाक के अंदर अवरोध होना, नोजल पॉलिप होना, जिसके कारण खराटे आते हों, उन्हें लेमना माइनर 30 पोटेंसी में सुबह दोपहर शाम 4-4 बूंद ठंडे जल के साथ सेवन कराएं। प्रतिदिन सेवन कराएं, कुछ महीनों तक सेवन कराएं। ओनेंथी क्रोकाटा, यह औषधियाँ उन स्त्रियों के लिए हैं जिन्हें बहुत लंबे समय से मृगी रोग से ग्रसित हों और रात में सोने के समय या अथवा दिन में सोने के समय खराटे लेती हों। उन्हें 6 पोटेंसी अथवा 30 पोटेंसी में 4-4 बूंद सुबह दोपहर शाम 2-2 चम्मच ठंडे जल के साथ सेवन कराएं। ओपियम, खास करके वृद्ध व्यक्तियों में घरघराहट युक्त श्वसन और गहरी खराटे लेना पाए जाते हैं। इस प्रकार के लक्षण वृद्ध व्यक्तियों में, उन्हें ओपियम 200 पोटेंसी में केवल दिन में एक बार 4 बूंद 2 चम्मच ठंडे जल के साथ प्रतिदिन सेवन कराएं, कुछ महीनों तक सेवन कराएं। ये सारी औषधियाँ जो हैं कुछ महीनों तक सेवन कराएं, इस बीमारी से अवश्य ही निजात मिलेगी। नमस्कार।